सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल सुचीज़ होम रेमेडीज़ को और बेल आइकन को दबाना न भूलें हमारे लेटेस्ट हेल्थ रिलेटेड वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे अदरक और कुछ जड़ी बूटियों से बनी एक ऐसी चीकी की रेसिपी जिसको खाने से आपके गले की खराश खत्म हो जाएगी और ये सर्दी खांसी में भी आराम दिलाती है। इसे आप पूरी सर्दियों में बनाकर खा सकते हैं और इससे आपके शरीर को गर्माश भी मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं। अदरक चीकी बनाने के लिए हमें चाहिए 2 कटोरी गेहूं का आटा, 1.5 कटोरी गुड़ आप अपने स्वाद के अनुसार घटा या बढ़ा भी सकते हैं, 1 कटोरी घी और आधी कटोरी अदरक। मसालों में हमें चाहिए जावित्री, तेज पत्ता, दालचीनी, काली मिर्च, जीरा पाउडर, इलायची, सौंठ और धनिया। सभी मसाले हमें आधे टीस्पून लेना है। ये सभी मसाले हमारे घरों में मिल ही जाते हैं और अगर कोई मसाला आपके पास ना हो या आप उसे ऐड करना नहीं चाहते तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पर चलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच के करीब घी। देखिए, घी थोड़ा पिघाल कर अब हम इसमें डालेंगे कसा हुआ अदरक। अदरक हमने धोकर कस लिया था। अब थोड़ा सा घी गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे कसा हुआ अदरक। अदरक को हमें धीरे धीरे ही सेकना है, ज्यादा तेज आंच पर और जल्दबाजी नहीं करनी है। अदरक सीखने पर बिल्कुल लाल सा हो जाएगा। देखिए, दो से 3 मिनट तक सिकने के बाद ये अदरक सारा घी छोड़ देगा। देखिए, अब हम ये अदरक एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अदरक हमने कढ़ाई में से निकाल लिया है और घी इसी के अंदर हमने छोड़ दिया है। अब इसी घी के अंदर हम बचा हुआ हमारा घी भी डाल देंगे। घी को हमें ऐसे हिलाकर पिघाल लेना है। अब इस घी में हम डालेंगे 2 कटोरी गेहूं का आटा। आटा हमें धीरे धीरे डालकर इसके अंदर सारा ऐसे मिक्स कर देना है। गेहूं के आटे को हम तब तक सेकेंगे जब तक ये इसमें से एक हल्की सी खुशबू ना आने लग जाए और ये घी ना छोड़ दे, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम हलवा सेकते हैं। इसे भी हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर ही सेकना है, जलने नहीं देना है। पाँच से 7 मिनट तक ये आटा सेकने के बाद अब इसमें से एक हल्की सी महक आने लगी है और ये आटा रेड भी हो गया है, हल्का हल्का सा। देखिए, आप इसमें ये लाली आ गई है, इसका मतलब ये सिक गया है। थोड़ी देर और सेक कर फिर हम इसमें मिलाएंगे अदरक और बचे हुए मसाले। देखिए, आटा सिकने के बाद हम इसमें मिलाएंगे पहले से सेक कर रखा हुआ अदरक।
अदरक को भी हमें अच्छी तरह से इसके अंदर मिला देना है। अदरक मिलाने के बाद अब इसमें हम बाकी बचे हुए मसाले भी डाल देंगे। मसालों को अच्छे से मिला लीजिए। सभी मसाले अच्छी तरह से मिलने के बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसमें मिलाएंगे गुड़। गुड़ हमें बहुत तेजी से मिलाना है इसके अंदर, नहीं तो वो चीकी सॉफ्ट नहीं बनेगी और वो थोड़ी सी ऐसी चीची हो जाएगी, टाइट सी हो जाएगी। क्योंकि ये आटा बहुत गर्म है तो हमें गैस को ऑन रखने की जरूरत नहीं है। देखिए ऐसे, वैसे भी हमने ये गुड़ कद्दूकस किया हुआ था। आप कद्दूकस ना करें तो इसे आप चाकू से पतले पतले स्लाइसेस में भी कट कर सकते हैं। देखिए सभी मसाले, अदरक और गुड़ कितनी अच्छी तरीके से इसके अंदर मिक्स हो गया है। ये देखिए अब हम इसे एक ग्रीस प्लेट के अंदर ट्रांसफर कर देंगे। हमने पहले से ही एक प्लेट के अंदर घी लगाकर रखा है, आपको घी ही लगाना है। इस प्लेट के अंदर हम ये सारी चीकी ट्रांसफर करेंगे और इसे ऐसे करके दबा देंगे। आप इसे अपनी इच्छा के अनुसार मोटा या पतला भी रख सकते हैं। 1 इंच के करीब या उससे थोड़ा कम आप इसकी थिकनेस रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर आप ऐसी फ्लैट कटोरी भी घुमा सकते हैं, जिससे कि ये चीकी सभी तरफ से इवनली सेट हो जाए। ये देखिए ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। 5 मिनट के बाद ये जो चीकी है हमारी, ये अब ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐसे कट लगाएंगे। आप चाहें जैसे शेप के कट लगा सकते हैं इसमें। देखिए मैं इसमें स्क्वायर शेप लगा रही हूं। ये देखिए ये हमने सारा अदरक पाक जो है, अदरक चीकी जो है हमने कट कर लिया है। क्योंकि हमने अदरक को कद्दूकस किया था, इसलिए ये जो रेशे हैं उसकी वजह से ये एक डेफिनेट शेप में नहीं निकलेगी। और अगर आप फिनिशिंग चाहते हैं तो आप इसे जो अदरक है उसे मिक्सर में आप पीस कर भी सेक सकते हैं। देखिए अब हम इसे निकालेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया निकल कर आई है और ये उतनी ही टेस्टी भी है। जिन्हें वात और कफ की प्रॉब्लम हो उनके लिए ये बहुत लाभदायक है। और जिन्हें सांस चलता हो, जो श्वास के रोगी होते हैं, वो अगर इसे इस्तेमाल करेंगे तो उन्हें सर्दियों में ये दम की प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर आपका गला बैठ गया है तो भी ये जो अदरक की जो चीकी है ये बहुत उपयोगी है। ये जो अदरक का जो चीकी है ये आपकी अरुचि को भी कम करता है और इसे सभी खा सकते हैं, चाहे बच्चे हो या बड़े। तो एक बार आप इन सर्दियों में इस अदरक की चीकी को जरूर बनाएं और प्लीज आपके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। धन्यवाद।